ये बेड आपकी जान बचा सकता है। दरअसल ये है एंटी अर्थक्वेक बेड। जब भी भूकंप आता है तो तब कंपन बेड के एक्सेलेरोमीटर सेंसर द्वारा डिटेक्ट कर लिया जाता है और सोया हुआ इंसान इस बेड के अंदर चला जाता है। इस बेड के अंदर वो सारी चीज मौजूद है जो आपकी जान बचाने के लिए काफी है, जैसे कि खाना, पानी, मेडिकल सप्लाई। और बस इतना ही नहीं, इसमें फायर फाइटिंग इक्विपमेंट रखने की भी जगह है और मलबे से निकाले जाने तक वह व्यक्ति आराम से बेड के अंदर ही कैद रहकर टीवी देख सकता है। और आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।